मौसम के अनुसार अब आप लौकी लगा सकते हैं। ये रबी की फसल का समय होता है और ये सितंबर के अंत से अक्टूबर के पहले सप्ताह तक लगती है। पर इस समय आपको इसके टेम्परेचर का बहुत ध्यान रखना होगा। आपको 24 से 27 डिग्री सेल्सियस के बीच में आपको टेम्परेचर मेंटेन करना होगा। अगर आप बीज लगा रहे हैं तो इसको 12 से 24 घंटे तक पानी में भिगो लीजिए ताकि ये जल्दी से अंकुरित हो सके। लौकी एक बहुत अच्छी सब्जी होती है जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। मैंने भी आज लौकी लगा दी है और ये पहले से मिट्टी गीली थी तो इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल दिया।